क्या दवाई देने के बावजूद आपके बच्चे की सर्दी खांसी ठीक नहीं हो रही है? समझिए इस बात को कि सर्दी खांसी में सही खाना देना भी जरूरी है। कुछ घरेलू नुस्खे जो हम आपको बता रहे हैं बहुत असर करते हैं, जैसे गर्म हल्दी वाला दूध गला ठीक करता है और अंदर से लड़ने की शक्ति देता है। तुलसी और अदरक का पानी थोड़ा सा बच्चा पी सकता है और खांसी में राहत होती है। मूंग की दाल खिचड़ी हल्की होती है, पेट को आराम देती है। दाल और सब्जियों का गर्म सूप गले के लिए अच्छा होता है और अगर नाक बंद होती है तो बहुत फायदेमंद होता है। तो अब की बार आपके बच्चे को सर्दी खांसी हो तो दवाई के साथ ये वाला खाना भी ट्राई करिए और फर्क महसूस करिए। ऐसे ही आसान हेल्थ टिप के लिए मुझे फॉलो कीजिए, डॉक्टर पीयूष जैन।